हेलो दोस्तों, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल ऑटो। दोस्तों आज अपने पास आई हुई है KTM RC200। प्रॉब्लम मैं बता देता हूँ आपको क्या है। चैन इसकी चलते हुए बहुत ज़्यादा आवाज़ कर रही थी, तो अपने पास ये चैन सेट के लिए आई थी। तो हमने जो चेक करा है इसके चैन में जो प्रॉब्लम है, स्पॉकेट तो कुछ हद तक ठीक थे, लेकिन चैन ज़्यादा प्रॉब्लम कर रही थी। तो चलिए मैं आपको दिखाता हूँ, चैन को भी दिखाता हूँ और स्पॉकेट भी दिखाता हूँ दोनों। तो उससे पहले अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को ज़रूर दबाएं ताकि मेरी वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचे। तो चलिए दोस्तों मैं आपको दिखाता हूँ चैन और स्पॉकेट में क्या प्रॉब्लम है। तो हमने ये तो चेंज कर दी, फ्रंट स्पॉकेट भी चेंज कर दिया और चैन भी चेंज कर दी। अब मैं आपको दिखा देता हूँ जो पुरानी वो चैन रखी है और स्पॉकेट हमने खोल लिया, तो वो दिखा देता हूँ किस कंडीशन में है। तो देखिए चैन के साथ जो रिंग होते हैं, ये वाला इसमें तो है ही नहीं, इसका कट के गिर चुका है पूरा। और इनके जो बीच में ये जो रिंग होते हैं, गोली जिन्हें कह देते हैं, ये भी पूरी तरह से कट चुकी, जो बिल्कुल डाउन जा रही हैं। और इसमें तो है ही नहीं, इसकी कट के गिर चुकी। तो इसकी वजह से चैन स्पॉकेट और चैन पूरा आवाज़ कर रहा था। तो ये कहीं पे टाइट और कहीं पे लूज चल रही थी, तो हमने इसे चेंज कर दिया। ये स्पॉकेट भी आप देख लीजिए, ये स्पॉकेट भी वैसे तो कुछ हद तक ठीक है, लेकिन इसके साथ नई चैन चलेगी नहीं, तो इसे भी हमने चेंज करके नया यहाँ पर लगा दिया। तो दोस्तों रियर स्पॉकेट बिल्कुल ओके है, तो हम रियर स्पॉकेट को इसी को इस्तेमाल करेंगे, ये बिल्कुल ठीक है। फ्रंट स्पॉकेट थोड़ा सा आप देख सकते हैं हल्का हल्का सा कटा हुआ है, इस साइड को जा रहा है, तो ये नहीं यूज़ करेंगे। रियर स्पॉकेट हम यही यूज़ करेंगे। आप देख सकते हैं बिल्कुल ओके है, इसके दांत जिन्हें कह देते हैं, तो ये तो बिल्कुल ओके हैं। तो हम ये यूज़ करेंगे। चैन हमने इसमें नहीं डाल दी और स्पॉकेट ये चैन भी डाल दी और स्पॉकेट भी। अब हम यही वाला स्पॉकेट यूज़ करेंगे, रियर वाला। लो जी। दोस्तों चैन सेट हमने चेंज कर लिया। चैन की और स्पॉकेट की फिटिंग बहुत बढ़िया आई, चैन में कोई आवाज़ नहीं है। तो हमने इसे घुमा के अच्छी तरह से चेक कर लिया है। आप देख सकते हैं कि चैन बिल्कुल फिट आ रही। स्पॉकेट वही मैंने आपको बताया था, रियर स्पॉकेट हमने चेंज नहीं किया क्योंकि ये बिल्कुल ओके था। फ्रंट स्पॉकेट हमने चेंज कर दिया और चैन नहीं डाल दी, तो इनकी फिटिंग जो है बहुत बढ़िया आ रही है। आप देख सकते हैं चैन में जितना प्ले होना चाहिए वो भी है और चैन बिल्कुल इसके फिट आ रही है। तो
जो चैन की आवाज़ थी वो हमने देख ली, वो चेंज कर दी, अब कोई आवाज़ नहीं आ रही। टायर को हमने अच्छे से घुमा के देख लिया, तो इसे चला के नहीं देख पाएंगे क्योंकि इसका गियर लीवर टूट रहा है, तो हमने ऐसे ही इसे चला के देख लिया। तो गियर लीवर लेने के लिए गए हैं, अगर मिलता है तो इसे गियर लीवर को भी अभी चेंज करेंगे। और चैन बिल्कुल ओके है। तो आई होप आपको वीडियो अच्छी लगी होगी, वीडियो थोड़ी भी इंफॉर्मेटिव लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब करिएगा और बेल आइकन ज़रूर दबाइएगा, और वीडियो को लाइक करिएगा, और वीडियो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर भी करिएगा। मिलते हैं किसी अच्छी सी वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिएगा।